मस्त होके सब अपने अपने काम में व्यस्त होके मैं आज आपको एक वीडियो दिखाने जा रही हूँ। इस वीडियो में मैंने 100 ग्राम लिए सौंफ। 100 ग्राम सौंफ मतलब बिरयानी। 100 ग्राम है अजमो, 100 ग्राम है जीरो, 50 ग्राम है मेथी का दाना। चार चीज़ों ने मिलाए और गैस माथे कम आंच में थोड़ो कढ़ाई लिए में भूंज लो। भूंजने के बाद में यह ना मिक्सी में पीस लो। मिक्सी में पीसे मैंने बना लो एक पाउडर बनाए अपने। पाउडर बनाए नहीं है ना हमेशा रात रो खाने के बाद में 1 चम्मच लेना। खाने के बाद में डेली 1 चम्मच लेना। चावल जिमो 1 चम्मच रे जरिए आधो चम्मच लो चाहे पूरे लो। तो अपने खांसी री समस्या केड़ी पुरानी हो कि एड़ी भी खांसी हो, सांस फूली तो कि सांस में तकलीफ हो तो अपना 4-5 महीना कम से कम लेने में खांसी बिल्कुल मिट जाएगा। खांसी तो जड़ ही खत्म हो जाए। हमारे खुद रे ये समस्या थी। मैं तो ये 4 चीज़ों मिलाई और घरे दवाई बनानी स्टार्ट करी तो सर्दियों में खांसी की दवाई की जरूरत नहीं पड़ेला। इतनी रामबाण दवा है एक तरह की खांसी के लिए, एकदम सही है ना। पीसे एकदम पाउडर बनाए रात रो खाने के टाइम डेली 1-1 चम्मच लेना तो अपने खांसी केड़ी पुरानी हो एकदम सही हो जाए। मैं तुम्हारे घर पे बनाई ये दवाई तो औरों के सर्दियों में मना खांसी की दवाई की शीशी मोलानी नहीं पड़ी एक भी, पूरी सर्दी निकल गई। तो देखो वे मैं पीस लियो। ये देखो तो पीसी जे ने तैयार हो गयो। एक डब्बे में गाली भर रख दो। हमारे 6-7 महीना की दवाई होगी कंटेनर।